हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा सर्दी खांसी जुकाम बुखार के 5 बेस्ट टैबलेट के बारे में। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही मेडिकल से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे सिनारेस्ट टैबलेट के बारे में। सिनारेस्ट टैबलेट में पैरासीटामोल 500 mg, फेनिलेफ्रिन 10 mg, सीफियम 2 mg होता है, जो बुखार सर्दी जुकाम में बहुत ही अच्छा काम करता है। यह टैबलेट दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। नेक्स्ट टैबलेट है टोरेक्स टैबलेट। इसमें एमरोक्सोल 30 mg और गैनफेनिसिन 200 mg होता है, जो खांसी के लिए बहुत ही बेस्ट टैबलेट है। यह टैबलेट एडल्ट में दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। नेक्स्ट टैबलेट है सेस्टोन कूल टैबलेट। इसमें सेट्रिजाइन 5 mg, फेनिलेफ्रिन 10 mg और पैरासीटामोल 325 mg होता है, जो सर्दी जुकाम बुखार में दिया जाता है। यह टैबलेट एडल्ट में दिन में 3 बार दिया जाता है। नेक्स्ट टैबलेट है बिक्स एक्शन 500 टैबलेट। इसमें पैरासीटामोल फेनिलेफ्रिन और कैफीन होता है, जो कि बुखार सर्दी जुकाम में बहुत अच्छा होता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। धन्यवाद।